अरे ये क्या, देखो बच्चों, यहाँ पर तो एक गड्ढा हो रहा है और देखो इस वाले गड्ढे में आकर तो ये ट्रैक्टर पलट गया है। अरे ये कैसे पलट गया, चलो बच्चों देखते हैं। पहले इस वाले ट्रैक्टर को यहाँ पर सीधा करते हैं अच्छे से और फिर पता करते हैं ये वाला ट्रैक्टर इस वाले गड्ढे में कैसे पलट गया। चलो बच्चों पहले इसको सीधा करते हैं अच्छे से। चलो चलो, अरे तुम सीधा हो जाओ। वाह देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर तो हमने इस वाले गड्ढे में सीधा कर दिया और इस वाले गड्ढे में आकर पलट गया था। चलो बच्चों इसको देखते हैं कैसे पलट गया। अरे इधर क्या, देखो बच्चों यहाँ पर तो एक और ट्रैक्टर गड्ढे में आया हुआ है और देखो ये भी गड्ढे में घुस गया है। और देखो बच्चों यहाँ पर तो एक और ट्रैक्टर इस वाले गड्ढे में और उसके पास तो एक और ट्रैक्टर गड्ढे में और उधर देखो बच्चों यहाँ पर तो सारे के सारे ट्रैक्टर गड्ढे में घुस गए हैं। अरे ये कैसे घुस गए, चलो बच्चों देखते हैं ये क्या करने आ रहे थे और गड्ढे में कैसे घुस गए। चलो बच्चों देखते हैं। अरे इधर क्या, देखो बच्चों इन सारे ट्रैक्टर की ट्रॉली तो यहाँ पर पलटी हुई हैं ये भी, और ये भी कैसे पलट गई। चलो बच्चों इनको भी देखते हैं। और देखो यहाँ पर भी एक ट्रॉली पलटी हुई है और इधर भी। अरे बच्चों यहाँ पर तो देखो सारी ट्रॉली गड्ढे में पलटी हुई हैं और यहाँ पर देखो ट्रैक्टर की ट्रॉली भी यहाँ पर पलटी हुई है। पता नहीं ये कैसे पलट गई। चलो बच्चों इनको सीधा करते हैं अच्छे से करके और इन ट्रैक्टर को गड्ढे से बाहर निकालते हैं। चलो बच्चों पहले इस वाले ट्रैक्टर को गड्ढे से बाहर निकालेंगे अच्छे से। चलो निकालते हैं। चलो चलो ट्रैक्टर तुम जल्दी से बाहर को निकलो निकलो निकलो। वाह बहुत अच्छे, देखो बच्चों ये वाला ट्रैक्टर तो गड्ढे से बाहर निकल के खड़ा कर दिया। अब इसको इसके रास्ते को लेके चलते हैं। चलो चलो तुम जल्दी से अपने रास्ते को चलो इस वाले रास्ते से। बहुत अच्छे, देखो बच्चों ये वाला ट्रैक्टर तो हमने यहाँ पर लाकर खड़ा कर दिया है और इसकी ट्रॉली को अब सीधा करते हैं अच्छे से और इसको सीधा करके इस वाले ट्रैक्टर में जोड़ देंगे अच्छे से। चलो बच्चों करते हैं सीधा बहुत अच्छे से। वाह चलो चलो तुम सीधे हो जाओ। देखो बच्चों ये वाली ट्रॉली तो हमने सीधी कर दी अच्छे से। अब इस वाली ट्रॉली को इस वाले गड्ढे से ट्रैक्टर को में जोड़ देते हैं। चलो तुमको जोड़ देते हैं। वाह बहुत अच्छे, देखो बच्चों ये तो हमने अच्छे से जोड़ दी। अब इसको यहाँ से भेज देते हैं। चलो ट्रैक्टर तुम यहाँ से जाओ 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 जाओ। बहुत अच्छे, देखो बच्चों यहाँ से तो हमने ट्रॉली को सीधा करके और ट्रैक्टर को इस वाले गड्ढे से बाहर निकाल के भेज दिया है अच्छे से। और देखो बच्चों यहाँ पर तो एक ट्रैक्टर ये रहा, ये भी गड्ढे में घुसा हुआ है। चलो बच्चों इसको भी बाहर निकालते हैं जल्दी से जल्दी। चलो ट्रैक्टर तुम भी जल्दी से बाहर निकल जाओ, जल्दी निकलो निकलो निकलो। वाह बहुत अच्छे, ये तो देखो बच्चों गड्ढे से बाहर हमने ये भी निकाल दिया यहाँ पर और ये यहाँ पर खड़ा हो गया अच्छे से। चलो इसको भी इसके रास्ते से लेके चलते हैं। चलो तुम भी अपने रास्ते चलो चलो चलो, इधर से चलो इस वाले रास्ते से हौले हौले चलो, धीरे से गड्ढे में नहीं गिरने का। चलो चलो, देखो बच्चों ये वाला ट्रैक्टर भी यहाँ पर आकर खड़ा हो गया है और इसकी ट्रॉली यहाँ पर पलटी हुई है। चलो बच्चों इसका सीधा करते हैं अच्छे से और इसकी ट्रॉली को सीधा करके इस वाले ट्रैक्टर में जोड़ के भेज देंगे अच्छे से। चलो बच्चों सीधा करते हैं अच्छे से। चलो चलो तुम भी सीधे हो जाओ। वाह बहुत अच्छे, देखो बच्चों ये वाली ट्रॉली तो हमने सीधी कर दी है और अच्छे से इसको इसमें ट्रैक्टर में जोड़ देते हैं। चलो बच्चों जोड़ते हैं। चलो चलो, देखो बच्चों ये तो हमने अच्छे से जोड़ दी ट्रॉली ट्रैक्टर में। अब इसको यहाँ से भेज देते हैं। चलो ट्रैक्टर तुम भी यहाँ से जाओ जल्दी से, जाओ जाओ। बहुत अच्छे, देखो बच्चों यहाँ से तो हमने एक और ट्रैक्टर को भेज दिया और यहाँ पे अभी देखो एक ट्रैक्टर ये रहा। चलो बच्चों अब इस वाले गड्ढे से इस वाले ट्रैक्टर को बाहर निकालेंगे अच्छे से। चलो निकालते हैं। चलो तुम भी यहाँ से निकलो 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 जल्दी से। वाह देखो बच्चों ये भी गड्ढे से बाहर निकाल दिया और इसको भी इस वाले रास्ते से लेके चलते हैं। चलो चलो, देखो बच्चों ये भी अपने रास्ते से आकर यहाँ पर खड़ा हो गया अच्छे से। चलो अब इस वाले ट्रैक्टर को भी ट्रॉली को जोड़ते हैं। पहले ट्रॉली को सीधा करते हैं अच्छे से। अरे ये रही ट्रॉली, चलो अब इसको भी सीधा कर देते हैं। चलो तुम भी यहाँ से सीधे हो जाओ। बहुत अच्छे, देखो बच्चों ये तो सीधी होगी और अब इसको ट्रॉली को ट्रैक्टर में जोड़ देते हैं, इसको लेके चलते हैं। चलो चलो, वाह देखो बच्चों ये तो हमने ट्रॉली को जोड़ दिया है ट्रैक्टर में। अब इस बार ट्रैक्टर को यहाँ से भेज देते हैं। चलो ट्रैक्टर तुम यहाँ से जाओ जाओ जाओ। देखो बच्चों यहाँ से तो हमने एक और ट्रॉली को सीधा करके भेज दिया और देखो बच्चों यहाँ पर तो एक ग्रीन कलर का ट्रैक्टर इस बार गड्ढे में भी पलटा हुआ है और देखो इसके पास में एक नीले कलर का ट्रैक्टर भी है, ये भी गड्ढे में गिरा हुआ है। चलो बच्चों इनको भी बाहर निकालते हैं गड्ढे से और इनको सीधा करते हैं। चलो चलो तुम भी सीधे जल्दी से निकलो, अरे निकलो निकलो। वाह देखो बच्चों ये तो गड्ढे से बाहर निकाल दिया। अब इसकी ट्रॉली को गड्ढे में जोड़ के चलो चलो इसको आगे लेके चलते हैं पहले। बहुत अच्छे, देखो बच्चों ये ट्रैक्टर तो आगे आ गया और इसकी ट्रॉली को अब सीधा करते हैं यहाँ पर।
चलो कर देते हैं। बहुत अच्छे, देखो बच्चों ये तो हमने सीधा कर दिया अच्छे से। अब इस वाले ट्रैक्टर में जोड़ देते हैं इसको भी। चलो इसको आगे लेकर चलो और इसको इसमें जोड़ दो अच्छे से। देखो बच्चों इसकी ट्रैक्टर की टोली भी हमने गड्ढे में से निकाल के अच्छे से जोड़ दी। अब इसको भी यहाँ से भेज देते हैं। चलो चलो ट्रैक्टर तुम भी यहाँ से जाओ जाओ जाओ। देखो बच्चों ये तो हमने यहाँ से भेज दी अच्छे से। और देखो बच्चों यहाँ पर एक लास्ट ट्रॉली पलटी हुई है और एक लास्ट ट्रैक्टर गड्ढे में घुसा हुआ है। चलो बच्चों इन सारे गड्ढे से निकाल के ट्रैक्टर को इसको भी निकाल देते हैं। अब चलो तुम भी यहाँ से निकलो निकलो निकलो। बहुत अच्छे, और अपने रास्ते से यहाँ को आके खड़े हो जाओ। देखो बच्चों ये वाला ट्रैक्टर भी खड़ा हो गया आकर। अब इसको भी ट्रॉली को सीधा करते हैं और इस वाले ट्रॉली को इस वाले ट्रैक्टर में जोड़ देते हैं अच्छे से। चलो बच्चों इसको सीधा करते हैं। वाह देखो बच्चों ये भी हमने सीधा कर दिया जल्दी से, और इस वाले ट्रैक्टर में इसमें जोड़ के इसको भी यहाँ से भेज देते हैं। चलो ट्रैक्टर तुम भी यहाँ से जाओ जाओ जाओ। बहुत अच्छे, देखो बच्चों यहाँ से तो हमने सारे ट्रॉली को भेज दिया और इन सारे गड्ढे को भी ट्रैक्टर को से निकाल दिया अच्छे से। चलो बच्चों मिलते हैं, बाय बाय।